और मौत से रूबरू अभी करवा दूंगा। मेरी आंखों में आंखें डालकर बात तो कर ले। कि मौत से रूबरू अभी करवा दूंगा, मेरी आंखों में आंखें डालकर बात तो कर ले। और क्या कहा था तूने, मेरा वंश मिटा देगा? अबे पहले अपने वंश की शुरुआत तो कर ले। मेरी आंखों में जो तुम देख रहे हो वो कोई मामूली चिंगारी नहीं है। मेरी आंखों में जो तुम देख रहे हो ये बुज़दिलों वाली खुमारी नहीं है। और हमारे मोहल्ले में आकर हमें ललकार रहे हो, लगता है जान प्यारी नहीं है।